खबर शामिल करते हैं लोधरा से। पुलिस लाइन के सामने से मोटरसाइकिल चोरी। पुलिस में भर्ती होने का ख्वाहिशमंद नौजवान फार्म लेने आया और मोटरसाइकिल से महरूम हो गया। कहरोड़ पक्का का नौजवान मोटरसाइकिल चोरी का मुकदमा दर्ज करवाने के लिए दरबदर। मोहम्मद अरफान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 9 दिन कबल पुलिस लाइन के सामने से मोटरसाइकिल चोरी हो गई। थाने के कई चक्कर लगा चुका हूं, पुलिस चोरी का मुकदमा दर्ज तक नहीं कर रही। डीपीओ लोधरा मोटरसाइकिल चोरी का मुकदमा दर्ज और ट्रेस करवाएं। पुलिस का मौकफ है कि मोटरसाइकिल चोरी की दरख्वास्त मिल चुकी है, ट्रेस की जा रही है।